बाप रे मम्मी, ये जंगल तो बहुत ही डरावना लग रहा है। यहाँ तो जंगली जानवरों की आवाज भी आ रही है। चिंता मत कर बेटा, मेरे रहते तुझे कुछ नहीं होगा। मम्मी अब मेरा हाथ मत छोड़ना फिर। अरे मम्मी तो गायब हो गई, अब क्या होगा? अब तो मुझे जंगली जानवर खा जाएंगे। मम्मी कहाँ गए आप? अरे रो मत छोटे बच्चे, तुम्हारी माँ अब मेरे कब्जे में है। तुमने मेरी माँ को कहाँ गायब कर दिया? मुझे मेरी माँ वापस करो। अगर तुम्हें तुम्हारी माँ वापस चाहिए तो जल्दी से यह वीडियो लाइक करवाओ और चैनल को सब्सक्राइब करवाओ। प्लीज प्लीज दोस्तों, मेरी माँ के लिए जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दो। माँ, मेरे बच्चे क्या हुआ? डर क्यों रहे हो? माँ, आप यही हो? वो चुड़ैल, वो सपना था। हाँ बेटा, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। यह बस एक बुरा सपना